दोस्तों, अगर आपके फोन स्पीकर की आवाज बहुत कम है और आप रिपेयरिंग करवाने का सोच रहे हो तो ऐसा सोचना भी मत, क्योंकि मोबाइल फोन में एक ऐसी सेटिंग है जिससे आप आवाज को 200 गुना तक इंक्रीज कर सकते हो। आवाज इतनी ज्यादा बढ़ जाएगी कि आपके कानों पर यकीन नहीं होगा। आवाज बढ़ाने के लिए गूगल क्रोम पर जाकर लिखो RFR कार्ट। पहले नंबर पर RFR कार्ट वेबसाइट दिख रही है ना, इसे ओपन करो। फिर वेबसाइट के अंदर सर्च करो वॉल्यूम ऐप। इतना लिखकर सर्च करते ये वाले नाम पर क्लिक कर दो। 2 मिनट वेट करके नीचे जाकर ऐप इंस्टॉल कर लेना। अब ऐप ओपन करना और यहां से जितनी चाहो आवाज बढ़ा लेना। एक्स्ट्रा बढ़ाना हो तो ऊपर से बढ़ा सकते हो। ये ऐप सच में काम करता है। मैंने इस ऐप से अपनी आवाज बढ़ा लिया। आप भी ट्राई करके देखो एक बार।